ये लड़का इस औरत का हाथ पकड़कर कहता है, आप कहाँ जा रहे हो? वो औरत कहती है, मैं यही सेक्टर 5 पर जा रही हूँ। थोड़ी देर बात करने के बाद वो औरत ऑटो से नीचे उतरती है। उसके साथ ही वो लड़का भी नीचे उतरता है। थोड़ी देर बात करने के बाद वो औरत उस लड़के को अपने घर ले जाती है। तभी एक लड़की पानी लेकर वहां आती है। उसे देखकर वो लड़का घबरा जाता है। दरअसल ये लड़का राह चलती लड़कियों को छेड़ता है, उन्हें परेशान करता है और इस लड़की को भी इस लड़के ने परेशान किया था। तभी वो औरत कहती है, शायद तुम मुझे जानते नहीं हो, मैं इस इलाके की नई एसीपी हूँ। ये सुनकर वो लड़का वहाँ से भागने की कोशिश करता है। वो औरत कहती है, तुम्हें पकड़ने के लिए ही हमने ये नाटक किया था। वो पुलिस वाला उस लड़के को वहाँ से ले जाता है। दोस्तों, अपने प्यारे से गाँव का नाम कमेंट में जरूर बताना।